हेलो नमस्ते प्रणाम, क्या हाल चाल जनाब बकरा उत्तराखंड। और ठीक है वाला आप और मैं विवेक सिंघाना और आप देखना मेरे यूट्यूब चैनल पहाड़ी छोरा 07 दगड़ियों मेरे फर्स्ट ब्लॉग चाहिए होना को और आप पता बोलो कि मैं फर्स्ट ब्लॉग चाहिए बनाई हो तो दगड़ियों सपोर्ट बने रहा क्या करो, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब और शेयर करना भूलें दगड़ियों। हेलो दगड़ियों, तो क्या हाल चाल है ना। तो चलो दगड़ियों मैं एक छोटा सा मोटो ब्लॉग सेटअप करी मेरू तो आप नहीं मजा हो लो थोड़ा सा हरी भरी और थोड़ा सा रोडों को नज़ारा दिखाने में। तो दगड़ियों बढ़िया रहे मेरी वीडियो में पूरी लास्ट तक आपने बड़ो मजा हो लो। आपने मिलना सीधा मोटो ब्लॉग में। तो चलो चलते हैं, हम तैयार थे ना आज ब्लॉगिंग करना ही। तो मेरे को सेटअप ही हमसे करें को तो आप देखने का वाला ये कैमरा मेरे पास लगाए को चेस्ट माउंट में मंगाए को। तो दगड़ियों चलो सीधे मिलते हैं आपको बाइक पर। तो क्या हाल चाल जनाब का। होप आप सुनिए ब्लॉग पसंद आया बोलो दगड़ियों, छोटी मोटी कोशिश थी मेरी तो आप सुनिए ब्लॉग पसंद आया वो तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दगड़ियों।